Hi everyone, this is Dr. Nehil Lingam, MD Pediatrics. रिसेंटली छिंदवाड़ा जिला मध्य प्रदेश से खबर आई है कि 6 बच्चों की किडनी फेलियर से मौत हुई है। इसका कारण है 2 कफ सिरप, एक कोल्ड्रिफ, दूसरा नेक्स्ट्रोडीएस। गवर्नमेंट ने अभी ये कफ सिरप बैन कर दिए हैं। कफ सिरप में DEG सॉल्वेंट यूज किया गया जो बिल्कुल भी ह्यूमन कंजम्पशन के लिए सेफ नहीं है, जिससे कि किडनी फेलियर, लिवर फेलियर एंड न्यूरोलॉजिकल इश्यूज हो सकते हैं। ऐसे सिमिलर केसेस जहां कफ सिरप बैन हुए थे, मैं वो कैप्शन में डाल रही हूँ, प्लीज चेक द कैप्शन। एंड अब आगे क्या करना है, बच्चे अगर ऑलरेडी कफ सिरप पे है तो कैसे डील करना है, ये नेक्स्ट रील में देखिए। फॉलो मी। थैंक यू।